हाँ जी, गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स. हाँ जी, गुड मॉर्निंग. हरी अप स्टूडेंट्स, प्लीज ज्वाइन फास्ट. हाँ जी, अवनीत कौर, गुड मॉर्निंग. जशनप्रीत कौर बेटा, गुड मॉर्निंग. हाँ जी बेटा, हरी अप. हाँ जी मन्नत. हाँ जी बेटा, गुड मॉर्निंग. हाँ जी सुखम प्रीत बेटा, गुड मॉर्निंग. स्नेहा सैनी, गुड मॉर्निंग. हाँ जी दिया बेटा, गुड मॉर्निंग. आज क्या हो गया स्टूडेंट्स, यू आर नॉट रेडी टू स्टडी टुडे? वीकेंड इज वेरी फार, टुडे ओनली ट्यूजडे. हाँ जी कृतिका, अमित पाल. हाँ जी रिदम ठाकुर. हाँ जी बेटा, गुड मॉर्निंग. भाई व्हाट्सएप पे अटेंडेंस दे रहे हो कि आप व्यूज पे आओगे? हाँ जी दीक्षा, तरुण ज्योत, यश सक्सेना. हाँ जी बेटा, अटेंडेंस तो आ रही है बट 9 स्टूडेंट्स, 10 स्टूडेंट्स हैव ज्वाइंड. हाँ जी बेटा, कम फास्ट, 2 मिनट्स आर ओवर. ओके स्टूडेंट्स, very good morning to all of you. I hope that you will be fine and you are studying on regular basis and that you are taking care of your health as well as your family members, that because corona cases are that increasing day by day, so take care that don't go outside without mask, without sanitizer. एंड जो मास्क है वो आपने यहाँ तक रखना है, ये नहीं कि आप यहाँ यहाँ तक मास्क है आपका, आपका नोज आउट दैट आउटसाइड है मास्क से, या आपने मास्क अपना यहाँ गले पे लगाया हुआ है. नहीं बेटा, आपको सही से उसको यूज़ करना है. और व्हेन यू विल कम बैक फ्रॉम आउटसाइड मार्केट, जस्ट फर्स्ट टेक बाथ, रिमूव योर शूज आउटसाइड ओनली, एंड वट एवर यू आर गोइंग टू ब्रिंग फ्रॉम योर मार्केट that keep outside for at least 8 to 10 hours. बेटा ये precautions हमें जरूर रखने हैं. And don't touch unnecessary things. जब हम जाते हैं काउंटर पे, सबसे पहले काउंटर से टच होके खड़े हो जाते हैं, जो भी किसी भी शॉप का हो, ये हमारी बड़ी हैबिट है. सो डोंट डू दिस, स्टैंड सेपरेटली, नो नीड टू टच एनी वन, एनी पर्सन इन द मार्केट. और अपना सैनिटाइजर साथ में रखिए. तो ये प्रिकॉशंस बेटा बहुत जरूरी हैं, और ट्राई करिए कम से कम आप बाहर जाएं. तो ओके स्टूडेंट्स, चलो आप स्टार्ट करते हैं. हाँ जी स्टूडेंट्स, नाउ वेलकम टू बिजनेस स्टडीज बाय राधा. हाँ जी स्टूडेंट्स, यस्टरडे वी हैव डिस्कस्ड अबाउट
that sources of funds, where we have discussed about international financing, that where ADR, IDR, ADR, IDR, GDR, and then we have studied about that convertible bonds, foreign currency convertible bonds, इनके बारे में हमने पढ़ा था, commercial banks के बारे में पढ़ा था, developmental agencies के बारे में पढ़ा था. So that these are the international sources through that business firms can raise funds. मतलब business firms की जो भी requirement है, वो हम not only from within the country, that some sources are there जो हम use करके हम अपनी अपनी financial requirement को पूरा कर सकते हैं, but we can use outside the country also some sources we can use through these sources which we have, whatever we have studied yesterday, with the help of these sources we can raise funds from outside the country also. Now students, we have studied all kinds of sources. Where we have started, जहाँ हमने शुरुआत की थी, कहाँ से? आपके sources, whether it is for long period, long term basis, short term basis, honors fund, borrowed funds, ठीक है? तो ये हमने sources पढ़े हैं, कौन-कौन से sources पढ़े हैं? That first we have discussed about trade credit, lease financing, factoring, public deposit, retained earning, equity shares, preference shares, debenture and bonds. उसके बाद हमारे पास था और lease financing हो गया. And then we have studied about debentures, shares, equity share, preference share, debentures. Then loan from commercial banks, loan from financial institutions. And then we have studied about the international financing, that where commercial banks, developmental agencies were there, ADR, American Depository Receipts, IDR, Indian Depository Receipts, Global Depository Receipts, GDR, and then foreign currency convertible bonds. So these all are the sources of fund. Now students, ye humne sare sources padh liye. We have studied about merits and demerits of each source. We have studied about the features of that each source. मतलब features हमारे particular हमारे syllabus में नहीं है. Features का मैं यहाँ पे ये कह रही हूँ कि what are the that things we need to read about, we need to know about that particular source. तो हमने particular source के बारे में पढ़ा कि उसके वो कैसे use करते हैं, क्या-क्या हम उसके functions हैं, क्या role है, उसको मैं बात कर रही हूँ features का. तो otherwise special features don't need to do. Whatever it is in syllabus, वही हमने करना है. तो students, अब हमने ये तो पढ़ लिया कि क्या-क्या sources हैं, जो जिसके merits हमने पढ़े, demerits पढ़े. Why we have studied about these merits and demerits? So that business firm can evaluate, they can compare each source, they can compare the merits and demerits of each source. वो क्या कर सकें? हर source को compare, हर source का comparison कर सकें एक दूसरे के साथ. By evaluating merits and demerits, वो हर एक source का merit demerits हम एक दूसरे source के साथ compare कर सकें. हमारा what is the reason to compare this, so that we can choose the best source of fund. हम उस source को use करेंगे जो कि हमारे लिए best होगा. Best का मतलब क्या है? जो हमारे लिए cheaper होगा सबसे. And we will be able to fulfill our financial requirement at a right time with the right quantity. मतलब जो सोर्स हमारे को कंपैरिजन करने के बाद लगेगा कि सबसे सस्ता है, दूसरा हमारी रिक्वायरमेंट को टाइम पे पूरा कर रहा है, और हमारी जो रिक्वायरमेंट है जितने पैसे की, वी आर एबल टू गेट दैट मच क्वांटिटी, इसको हम कहते हैं बेस्ट सोर्स ऑफ फंड. तो अब हमारा जो आज का टॉपिक है, दैट इज बेस्ड ऑन दिस थिंग ओनली कि हमने सोर्सेज, तो कल तक हमने सारे सोर्सेज पढ़ लिए कि व्हाट आर दीज सोर्सेज, क्या सोर्सेज हैं, उनके क्या क्या क्वालिटीज हैं, क्या रोल है उनका, व्हाट आर द मेरिट्स, व्हाट आर द डीमेरिट्स. नाउ दैट बिजनेस हैज टू टेक द डिसीजन. अब बिजनेस को डिसीजन लेना है कि विच सोर्स विल बी बेटर फॉर देम, विच विल बी सुटेबल फॉर देम, वे कौन सा सोर्स ऑफ फंड उनके लिए अच्छा रहेगा. एंड हमारा आज का टॉपिक है कि फैक्टर्स अफेक्टिंग चॉइस ऑफ सोर्सेज ऑफ फंड. मतलब वो फैक्टर्स, फैक्टर्स का मतलब क्या है, वो बातें आपने ध्यान में रखनी है जो कि आपको हेल्प करेंगी टू चूज द बेस्ट सोर्स ऑफ फंड. मतलब आप किस सोर्स को चूज करने जा रहे हो, बड़े सारे सोर्सेज हैं, कोई शॉर्ट टर्म है, कोई लॉन्ग टर्म है, कोई बोरोड फंड्स में आता है, कोई ऑनर्स फंड में आता है. सो डिफरेंट वैरायटी ऑफ सोर्सेज आर देयर एंड ऑल हैव सम मेरिट्स, सम डीमेरिट्स. कईयों के बेनिफिट हमें बड़े अच्छे लगते हैं, कईयों के डीमेरिट्स हमें बिल्कुल मामूली से लगते हैं, कईयों के हमें डीमेरिट्स बड़े ज्यादा लगते हैं.
कहीं के मेरिट्स हमें कम लगते हैं, तो दैट मीन्स अब करें क्या? सो वी नीड टू इवेल्युएट, वी नीड टू कंपेयर, वी नीड टू कंसिडर, हमें ये जो मेरिट्स डीमेरिट्स हैं इनको कंसिडर करना है, दिमाग में रखना है, सोचना है उसके बारे में, हमें इवेल्युएट करना है, कंपेरिजन करना है हर सोर्स का एक दूसरे के साथ, ताकि क्या कर सकें, सो दैट वी कैन आइडेंटिफाई, वी कैन सिलेक्ट द बेस्ट सोर्स. अब उसमें क्या है, देखो अगर हम ये सोर्सेज ऑफ फंड्स की बात करते हैं, ये कहाँ से स्टार्ट होती है, स्टार्टिंग कहाँ से होती है, यहाँ पे करते हैं. देखो स्टार्टिंग होती है सबसे पहले एस्टिमेट फंड्स रिक्वायरमेंट. भाई फर्स्ट स्टेप हमारा क्या है, फर्स्ट स्टेप है एस्टिमेट फंड्स रिक्वायरमेंट. अगर आप सबसे पहले आपका क्या क्वेश्चन होगा आपके दिमाग में, भाई हाउ मच मनी आई रिक्वायर एंड फॉर विच पर्पस, भाई मुझे पैसा चाहिए किस लिए, कितना चाहिए, ये दो क्वेश्चन आपके सबसे पहले सॉल्व होने चाहिए. दैट मीन्स यू नीड टू एस्टिमेट द रिक्वायरमेंट ऑफ फंड्स फॉर पर्टिकुलर पर्पस. भाई आपका पर्पस क्या है, पर्पस हो सकता है कि मुझे आज रॉ मेटेरियल खरीदना है, ये हो गया शॉर्ट टर्म रिक्वायरमेंट आपकी, या फिर हो सकता है वर्किंग कैपिटल रिक्वायरमेंट, या फिर हो सकता है कि आपने अपना बिजनेस एक्सपेंड करना है, आपने एक और नई ब्रांच खोलनी है, तो एक्सपेंशन हो गया आपका पर्पस, और उसके लिए आपको एक्सपेंशन के लिए यू नीड लार्ज अमाउंट ऑफ फंड. अब देखो पर्पस क्या है, एक्सपेंशन या फिर रॉ मटेरियल, और टाइम पीरियड रॉ मटेरियल वर्किंग कैपिटल रिक्वायरमेंट शॉर्ट पीरियड के लिए, और आपका यहाँ पे पर्पस एक्सपेंशन है, एक्सपेंशन that means you need large amount of fund and which will be fulfilled with the help of long term sources of fund. तो ये आपने सबसे पहले estimate करना है कि किस purpose के लिए मुझे पैसे चाहिए और कितने चाहिए, ये आपका सबसे पहला question. देखो हम जब grade 12 में भी आएंगे ना, तो हमारा जो है financial management, ये जो finance है, business का finance है, एक financial manager जो कि ये सारे काम करता है, finance का जो arrangement करता है, फाइनेंस के बारे में डिसीजन लेता है, उसको हम कहते हैं फाइनेंशियल मैनेजर. तो उसकी ड्यूटी कहां से स्टार्ट होती है, उसकी ड्यूटी स्टार्ट होती है एस्टिमेट फंड्स रिक्वायरमेंट, और उसके बाद उसने क्या करना है, अब उसने करना है आइडेंटिफाई सोर्सेस अवेलेबल. भाई अब हमारे पास दूसरा क्वेश्चन, भाई हमने रिक्वायरमेंट लिख ली, सपोज करो यहाँ पे मैंने लिखी ये है मेरी 50 लाख, 50 लाख भाई आई वांट टू एक्सपेंड द बिजनेस. तो अब अगला क्वेश्चन क्या स्टार्ट होता है कि व्हाट आर दी सोर्सेज अवेलेबल, मुझे लिस्ट बनानी, आइडेंटिफिकेशन का मतलब क्या है, आई नीड टू मेक ए लिस्ट व्हाट आर दी सोर्सेज अवेलेबल इन द मार्केट, थ्रू दैट आई कैन रेज माई फंड्स, आई कैन फुलफिल माई रिक्वायरमेंट ऑफ 50 करोड़. चलो 50 लाख. तो अब मेरा सेकंड क्वेश्चन क्या था कि आई नीड टू मेक ए लिस्ट ऑफ डिफरेंट सोर्सेज. अब मैंने लिस्ट बना ली, अगर 50 लाख चाहिए आपके पास क्या क्या सोर्सेज होते हैं, यू कैन टेक लोन, यू कैन टेक डिबेंचर, यू कैन इशू डिबेंचर्स, यू कैन इशू इक्विटी शेयर्स, यू कैन इशू प्रेफरेंस शेयर, या आपके आपके रिटेन अर्निंग, ये आपके पास सोर्सेज हैं. अब भाई रिटेन अर्निंग आपका अपना पैसा है, जैसे मर्जी यूज करो, उसके बारे में तो कुछ कंपेरिजन करने की सोचने की जरूरत ही नहीं है. तो आपके पास बचे कौन से, आपके पास बचे इक्विटी प्रेफरेंस शेयर, इक्विटी शेयर्स प्रेफरेंस शेयर, डिबेंचर्स, लोन. अब ये आपके पास चार है, आपने लिस्ट बना ली दैट दीज फोर सोर्सेज ऑफ फंड्स आर देयर, दैट थ्रू दैट आई कैन फुलफिल माई फंड्स रिक्वायरमेंट. अब भाई इतना ही काफी नहीं है, अब आपने क्या करना है, यू नीड टू इवेल्युएट. देखो अभी तक हमने जो पढ़ा है, अभी तक हमने इन चैप्टर 8 वी हैव स्टडीड अबाउट द रिक्वायरमेंट, वर्किंग कैपिटल रिक्वायरमेंट, फिक्स्ड कैपिटल रिक्वायरमेंट, एंड देन वी हैव स्टडीड अबाउट द सोर्सेज, डिफरेंट वैरायटी ऑफ सोर्सेज. लेकिन अब हमारा नेक्स्ट स्टेप चालू होता है, वो क्या स्टेप है, इवैल्यूएशन. अब हमने क्या करना है, इवैल्यूएट ईच सोर्स. भाई आपने अब इवैल्यूएशन करना है, इवैल्यूएशन क्या करना है, यू नीड टू कंपेयर प्रोस एंड कॉन्स ऑफ ईच सोर्स, मेरिट्स एंड डीमेरिट्स ऑफ ईच सोर्स. भाई आपने इक्विटी शेयर लिख लिया, प्रेफरेंस शेयर लिख लिया, डिबेंचर लिख लिया, लोन लिख लिया, अब आपने हर एक का मेरिट डीमेरिट एक जगह लिख लेने,
कि इसके ये मेरिट्स होंगे, इसके ये डिमेरिट्स होंगे, तो यहाँ पे क्या होगा, कंपैरिजन होगा. तो आपने कंपैरिजन करके क्या करना है, देन नेक्स्ट व्हाट इज दैट, सिलेक्शन. आपने सिलेक्शन करना है, सिलेक्शन किसका, सिलेक्शन ऑफ बेस्ट सोर्स. अब वो बेस्ट सोर्स कौन सा होगा, विच विल हेल्प यू टू फुलफिल योर रिक्वायरमेंट, जो कि आपके लिए प्रॉफिटेबल होगा, आपके प्रॉफिट्स को बढ़ाएगा, आपकी कॉस्ट को कम करेगा, मतलब आपको चीपर रेट पे अवेलेबल होगा और आपकी रिक्वायरमेंट को पूरा कर देगा. आपने वो बेस्ट बेस्ट सोर्स यहाँ पे चूज करना है. अब यही बात खत्म नहीं होती, आपको पैसे मिल गए, मैं सिलेक्ट, आपने सिलेक्ट कर लिया, क्या सिलेक्ट किया, सपोज करो हमने सिलेक्ट किया कि कुछ हम इक्विटी शेयर इशू करेंगे और थोड़ा सा हम लोन ले लेंगे, ये दो आपने सोर्सेस चूज किए. अब आपके पास आगे 50 लाख रुपीज, आपकी बात यही खत्म नहीं होती है. आपने अब क्या करना है, अगर बिजनेस को आपने ऊंचाइयों पे लेके जाना है, इफ यू वांट टू गेट सक्सेस इन योर बिजनेस, दैट यू हैव रेस्ड फंड्स, व्हाटएवर वाज द रिक्वायरमेंट, जो आपकी रिक्वायरमेंट थी वो आपने पैसे इकट्ठे तो कर लिए, अब आगे क्या, आगे यू नीड टू यूज दीज फंड्स एट अ राइट प्लेस. आपको वो जो पैसे हैं जो आपने इकट्ठे किए हैं, वही बात खत्म नहीं हो सकती कि आपने 50 लाख चाहिए था, आपने ले लिया, चलो बात खत्म. नहीं, Now you have to use these funds at right place. आपने जिस purpose के लिए वो पैसे इकट्ठे किए थे, आपको उस purpose के लिए सही जगह वो उतने पैसे invest करने हैं, ताकि आपको जो आपने, आपकी जो expectations थी, जो आपका purpose था, you wanted to expand your business, you wanted to open a new branch, वो आप पूरा complete कर सको successfully. तो ये है हमारी financial planning. इसको हम कहते हैं कि हमने sources के बारे में जाना, और उसके बाद हमने सोर्सेज को कंपैरिजन किया और उसमें से बेस्ट सोर्स को चुना, वहां से पैसे इकट्ठे किए और अपना पर्पस हमने सॉल्व किया. तब आपको कहते हैं कि यस, दिस इज द गुड पर्सन हु हैज टेकन द गुड डिसीजन अबाउट द फंड्स एंड ही हैज टेकन हिज बिजनेस टू द हाइट्स. वो कैसे है, आपके राइट डिसीजन. तो यहाँ पे हमने ये पढ़ना है. तो आज के जो हमारे फैक्टर्स है वो आपको क्या हेल्प करेंगे, आपको बताएंगे कि आपने कब, मतलब आपके लिए कौन सा सोर्स, किस सिचुएशन में आपके लिए कौन सा सोर्स अच्छा रहेगा. अच्छा, अब देखो हमने क्या पढ़ा, अब यही चीज जो है ना, अब हम यहाँ पे पढ़ेंगे. इफ यू वांट टू टेक स्क्रीनशॉट, बेटा ये आपके बहुत काम आएगा, दैट आपके लिए याद करना, इसमें एक मिनट भी लगेगा अगर आप मेरी बात ध्यान से सुन लोगी और इसका अगर आप स्क्रीनशॉट ले लेते हो, तो आपको ये टॉपिक जो है बोरिंग नहीं लगेगा एंड यू विल बी एबल टू लर्न क्विकली, आई गारंटी. ओके स्टूडेंट्स, नाउ अब ये है हमारे पास सोर्सेस, मैंने भी एक्चुअली स्क्रीनशॉट लेना है आपको ताकि बाद में मैं भेज सकूं. तो स्टूडेंट्स, नाउ वी विल स्टार्ट विद टुडेज टॉपिक. हाँ जी, अब देखो स्टूडेंट्स, अगर हम सिंपल लफ्जों में बात करें, आपके पास वैरायटी ऑफ सोर्सेज है. अब वैरायटी ऑफ सोर्सेज को हमने दो हिस्सों में बांट दिया, वो कौन से हिस्से, शॉर्ट टर्म टू सेटिस्फाई योर वर्किंग कैपिटल रिक्वायरमेंट, लॉन्ग टर्म फॉर दैट फुलफिल योर फिक्स्ड कैपिटल रिक्वायरमेंट. मतलब हमारे पास दो कैटेगरीज हैं, एक है शॉर्ट टर्म की. शॉर्ट टर्म सोर्सेज जो हैं वो आपकी वर्किंग कैपिटल रिक्वायरमेंट, मीन्स एक साल से कम की अगर आपकी कोई रिक्वायरमेंट है उसको पूरा करते हैं. एंड लॉन्ग टर्म सोर्सेज ऑफ फंड आपके फिक्स्ड एसेट्स की रिक्वायरमेंट है, उसके लिए जो फिक्स्ड कैपिटल चाहिए उसकी रिक्वायरमेंट को पूरा करते हैं. अब जो शॉर्ट टर्म सोर्सेज है वो कौन कौन से हो गए, जैसे कि हमारे ट्रेड क्रेडिट हो गया, पब्लिक डिपॉजिट हो गया, कमर्शियल पेपर्स हो गए, फैक्टरिंग हो गया, ये हमारे शॉर्ट टर्म सोर्सेज हो गए. अब लॉन्ग टर्म में क्या क्या आ जाता है, हमारा लॉन्ग टर्म में आ जाता है हमारा इक्विटी शेयर्स, प्रेफरेंस शेयर, डिबेंचर्स, लोन, ये हमारे सारे लॉन्ग टर्म में आते हैं. अब ये शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म, जब शॉर्ट टर्म तो हम सेपरेट रखते हैं, अब ये लॉन्ग टर्म है, दीज आर ऑफ टू टाइप्स, जैसे हमने शेयर्स की बात करी, डिबेंचर्स की बात करी, प्रेफरेंस शेयर, इक्विटी शेयर, डिबेंचर्स या लोन्स की बात करें, तो ये इसकी, ये जो है अगेन हम इसको दो कैटेगरीज में डिवाइड कर सकते हैं, वी कैन डिवाइड इट इनटू टू कैटेगरीज, कौन सी, ऑनर्स फंड, बोरोड फंड. तो आज मैं यहाँ पे बात करूंगी ऑनर्स फंड और बोरोड फंड की, जिसको जो ये जो है हमारे ऑनर्स फंड बोरोड फंड्स, ये जो है हमारे लॉन्ग टर्म फंड्स हैं, लॉन्ग टर्म सोर्सेज ऑफ फंड्स. देखो अगर आपने शॉर्ट टर्म सोर्सेज ऑफ फंड्स का डिसीजन लेना है, यू कैन टेक इजीली, वो शॉर्ट टर्म की रिक्वायरमेंट है, एक साल में, एक साल के लिए है, लेस देन वन ईयर, दैट यू कैन टेक डिसीजन वेरी वेल एंड यू कैन फिनिश इट विद इन वन ईयर, तो उसमें इतना प्रॉब्लम नहीं आती. विच इज द क्रूशियल डिसीजन,
क्रूशियल डिसीजन हमारा है लॉन्ग टर्म सोर्सेज, और उसमें आते हैं हमारे लॉन्ग टर्म में ऑनर्स फंड एंड बॉरोड फंड। अब ओनर्स फंड का एक ना एक एक वन वर्ड आंसर वो मीनिंग है, या वन वर्ड हम उसको नाम देते हैं, वन वर्ड वो क्या, जो ऑनर्स फंड है उसको हम इक्विटी भी कहते हैं, याद रखना कल को 12वीं में याद आपके काम आएगा। जो हमारे ऑनर्स फंड है उसको हम इक्विटी के नाम से भी जानते हैं, और जो हमारे बॉरोड फंड है उसको हम डेट के नाम से जानते हैं। और ये है दोनों लॉन्ग टर्म सोर्सेज ऑफ फंड, ये लॉन्ग पीरियड के लिए, मोर देन वन ईयर, चाहे वो 3 ईयर हो, 4 ईयर हो, 5 ईयर, 10 ईयर, 20 ईयर, तो ये है हमारे। तो स्टूडेंट्स हम यहाँ पे बात करेंगे कि आप जो शॉर्ट टर्म डिसीजन है, शॉर्ट टर्म सोर्सेज ऑफ फंड है, वो आप कभी भी डिसीजन ले सकते हो, जैसे मर्जी ले सकते हैं। लेकिन बात जब आती है हमारे लॉन्ग टर्म सोर्सेज ऑफ फंड की, जहाँ पे हमें पैसा ज्यादा चाहिए और हमें बड़े लंबे समय तक हमें पेमेंट करनी पड़ेगी, अगर आप 20 लाख 50 लाख आप लोन ले रहे हो, यू हैव टू रिटर्न इट दैट विद इन 5 ईयर 10 ईयर 15 ईयर, तो ये लॉन्ग पीरियड में हो गया और लार्ज अमाउंट आपने अवेल करना है, तो उसके लिए आपको ध्यान से डिसीजन लेना पड़ेगा। तो यहाँ हम बात कर रहे हैं आज लॉन्ग टर्म डिसीजंस की, और उसी के फैक्टर्स हम पढ़ेंगे कि जो लॉन्ग टर्म डिसीजन आपने लेने होते हैं, लॉन्ग टर्म सोर्स आपने चुनना होता है, तो उसको कैसे चुने और कब चुने, क्या इसको इससे पैसे इकट्ठे करें या इससे पैसे इकट्ठे करें। ये है हमारा ऑनर्स फंड, ये है हमारा बॉरोड फंड। तो ये नाम याद रखना, ऑनर्स फंड्स आर ऑल्सो नोन एज इक्विटी and borrowed funds are also known as debt, and these all are long-term sources of funds. अब हमने इसी के बारे में सोचना है कि we should go for honors fund to raise our fund to raise funds to fulfill our requirement. भाई आपने अगर पैसे की requirement को पूरा करना है जो कि large amount है, उसके लिए आप पैसे owner fund से इकट्ठे करोगे या borrowed fund से करोगे, या फिर आपको दोनों का थोड़ा थोड़ा proportion लेके करोगे, तो ये आपने decision लेना है। अब देखो स्टूडेंट, सबसे पहले जब आपने कंपैरिजन करना होता है तो आप पहले उसके लिए देखोगे कि आपको उसमें रिवॉर्ड क्या देना पड़ेगा। दैट मींस अब इक्विटी, आपको इक्विटी ऑनर्स फंड, अब ऑनर फंड कौन कौन से हैं आपको बताया था, रिटेन्ड अर्निंग, इक्विटी शेयर्स, प्रेफरेंस शेयर। अब ये ऑनर्स फंड है विच प्रोवाइड्स यू द ऑनरशिप, तो अब भाई उनको इक्विटी शेयर्स का हम क्या देते हैं, क्या रिवॉर्ड देते हैं इक्विटी शेयर होल्डर्स को, दे आर गेटिंग डिविडेंड, डिविडेंड उनको मिलता है, और डिविडेंड आपको ये भी पता है दैट इज अ पार्ट ऑफ प्रॉफिट। अब वो पार्ट ऑफ प्रॉफिट तभी मिलेगा ना, इफ प्रॉफिट विल बी देयर, तो कंपनी के लिए ये सबसे कन्वीनियंट सोर्स है कि इफ प्रॉफिट विल बी देयर देन ओनली दे विल गिव डिविडेंड, इफ प्रॉफिट विल नॉट बी देयर देन इट इज नॉट कंपल्सरी टू पे डिविडेंड। अब इक्विटी शेयर पे आप ज्यादा प्रॉफिट होगा तो ज्यादा दे दो, इफ कम प्रॉफिट है तो कम प्रॉफिट दो, नहीं है तो ना दो। हाँ, फिक्स्ड रेट ऑफ डिविडेंड वी आर गिविंग टू प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स, तो प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स को हम डिविडेंड, लेकिन वो भी कब देते हैं, जब प्रॉफिट होगा, अगर प्रॉफिट नहीं है तो नहीं देंगे। तो ये क्या हो गया, आपके लिए जो रिवॉर्ड है डिविडेंड, वो हमारा इक्विटी शेयर होल्डर्स को या प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स को ये रिवॉर्ड देते हैं। अब जो बॉरोड फंड है वो डिबेंचर्स और हमारे लोन है, मतलब यहाँ पे आप क्या क्या लिख सकते हो, इक्विटी शेयर, प्रेफरेंस शेयर, रिटेन्ड अर्निंग तो अपनी है, उस पे ना कुछ देना, किसी से ना कुछ लेना है, वो हमारा पैसा है। और यहाँ बॉरोड फंड्स आपके हो गए डिबेंचर्स, आपके हो गए लोन्स, लॉन्ग टर्म लोन्स, मीडियम टर्म लोन्स, वो। तो अब ये देखो, अब इसके लिए हम क्या रिवॉर्ड देते हैं, व्हेन वी आर गोइंग टू इशू डिबेंचर्स और वी आर टेकिंग लोन, तो आपको एक तो देना पड़ेगा प्रिंसिपल अमाउंट, जो आपने एक्चुअल अमाउंट लिया लोन का 50 लाख, डिबेंचर इशू किए 50 लाख के, और उसके साथ आपको फिक्स रेट ऑफ इंटरेस्ट जो है रिवॉर्ड देना पड़ेगा। अब ये आपको चीजें बता रही हूँ कि हमें हमारे हर सोर्स के लिए हम क्या क्या रिवॉर्ड देते हैं। तो रिवॉर्ड विल बी गिवन फॉर इक्विटी शेयर, प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स, दैट इज डिविडेंड, और जो डिविडेंड के साथ जो हमारा प्रिंसिपल अमाउंट है शेयर्स के ऊपर, शेयर कैपिटल जो हमने इकट्ठी किया है, दैट इज इक्विटी शेयर और प्रेफरेंस शेयर कैपिटल, वो हमने कब वापस करनी है, एट द टाइम ऑफ लिक्विडेशन ओनली। तो स्टूडेंट यहाँ पे, और वो हम एट द टाइम ऑफ लिक्विडेशन, मतलब जब कंपनी बंद होने जाएगी, तो अदरवाइज हमें जब तक कंपनी स्मूथली चल रही है, नो नीड टू रिटर्न दैट मनी, तो हमारे लिए कितना कन्वीनियंट हो गया। उसके बाद हम बात करते हैं कंट्रोल की, कंट्रोल कौन करता है बिजनेस को, इक्विटी शेयर होल्डर्स, ओनली दे हैव वोटिंग राइट, दे कैन पार्टिसिपेट इन मैनेजमेंट, दे आर द पार्ट ऑफ बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स। तो इक्विटी शेयर होल्डर्स के पास क्या है, कंट्रोलिंग पावर है, डिसीजन मेकिंग पावर है। और जो हमारे वो मतलब ऑनर फंड का हो गया, लेकिन ऑनर फंड में हमारे प्रेफरेंस शेयर भी आते हैं, तो प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स के पास वोटिंग राइट नहीं है, वो जैसे कि जो हमारे क्रेडिटर्स हैं, डिबेंचर होल्डर्स या लोन वाले, बैंक वाले हैं,
तो जैसे उनकी क्रिएटरशिप है वैसे ही हमारे प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स को वोटिंग राइट नहीं है, पार्टिसिपेशन इन मैनेजमेंट नहीं है. अच्छा, तो फिर कंट्रोल में इक्विटी शेयर का जो है, इक्विटी शेयर होल्डर दे आर गोइंग टू कंट्रोल द बिजनेस, मैनेज द बिजनेस, रन द बिजनेस. लेकिन जो हमारे ये वाले हैं, चाहे वो डिबेंचर होल्डर्स हो, चाहे बैंक वाले लोन जिन्होंने हमें लोन दिया है, और प्रेफरेंस शेयर, दे आर नॉट गोइंग टू मैनेज इन द बिजनेस, दे आर नॉट गोइंग टू इंटरफेयर इन द बिजनेस. वो बिजनेस में कुछ भी कंट्रोल नहीं करने जा रहे क्योंकि उनके पास वोटिंग राइट नहीं है. तो वोटिंग राइट किस लिए चाहिए होता है? अपना डिसीजन लेने के लिए. तो हमारे पास क्या है, यहाँ पे जो डिबेंचर्स हैं या लोन है या प्रेफरेंस शेयर है, वो कंट्रोल में कोई इफेक्ट नहीं करते हैं, कोई प्रभाव नहीं डालते हैं. अब टैक्स बेनिफिट, मैंने आपको बताया था टैक्स का बेनिफिट, अगर आप याद हो, हमने डिबेंचर्स किए, इक्विटी शेयर्स किए, प्रेफरेंस शेयर्स किए, तो टैक्स का बेनिफिट कौन देता है? डिबेंचर्स. डिबेंचर्स आर टैक्स डिडक्टेबल, या फिर हम कह सकते हैं जब व्हाटएवर इंटरेस्ट वी आर पेइंग ऑन डिबेंचर, जो हम डिबेंचर्स पे इंटरेस्ट पे करते हैं, दैट विल बी कंसिडर्ड एज एन एक्सपेंस एंड विल बी डिडक्टेड फ्रॉम द टैक्स अमाउंट और द प्रॉफिट अमाउंट फॉर कंसिडरिंग द टैक्स अमाउंट. तो मतलब जितना हमने इंटरेस्ट दिया होता है डिबेंचर्स पे या लोन पे, वो हमारे को एक्सपेंस के रूप में मान के उसको हम अपने प्रॉफिट में से माइनस करते हैं, और फिर जो प्रॉफिट बचेगा उस पर हम टैक्स देंगे. तो इससे हमारी टैक्स की सेविंग हो जाती है. लेकिन जब हमने देखो, जो हम बात करते हैं इक्विटी शेयर की, प्रेफरेंस शेयर की, जो इसपे क्या मिलता है, डिविडेंड देता हम देते हैं, कंपनी क्या करती है, डिविडेंड देती है. तो डिविडेंड पे टैक्स बेनिफिट कोई नहीं है, डिविडेंड इज टैक्सेबल. और टैक्स किसको लगेगा? कंपनी को. तो डिविडेंड जो है वो टैक्सेबल है कंपनी के हाथ में, लेकिन जो डिबेंचर्स के ऊपर इंटरेस्ट है वो कंपनी के लिए टैक्स बेनिफिट है. तो व्हेन यू आर गोइंग टू कंसीडर, व्हेन यू आर गोइंग टू चूज द सोर्स ऑफ फंड कि आपके लिए कौन सा बेस्ट रहेगा, तो आप ये चीजें ध्यान में रख सकते हैं. उसके बाद कैपिटल, कैपिटल कौन सी भाई, जो शेयर कैपिटल, प्रेफरेंस शेयर कैपिटल, इक्विटी शेयर कैपिटल या डिबेंचर कैपिटल या लोन कैपिटल, जो पैसा आपने इकट्ठा किया है, जो लिया है, उसको हम कैपिटल कह रहे हैं. तो आपने रिटर्न कब करना है? इक्विटी शेयर, प्रेफरेंस शेयर एट द टाइम ऑफ लिक्विडेशन. डिबेंचर्स मैच्योरिटी पीरियड, मतलब 3 साल के लिए इशू किया तो 3 साल बाद वापस करना है, 5 साल के लिए इशू किया 5 साल बाद वापस करना है. लोन का अमाउंट जो अगर आपने 5 साल के लिए लिया तो 5 साल में ही एंड करना पड़ेगा. तो मतलब आपके लिए देखो कैपिटल जो है कब वापस करनी है इक्विटी शेयर प्रेफरेंस शेयर में, आफ्टर लॉन्ग टाइम. कोई टेंशन की बात नहीं, कोई चिंता की बात नहीं, जब कंपनी बंद होगी तब देखेंगे. लेकिन जो डिबेंचर्स और वो हमारे लोन है, वो हमें टाइम पे, हमें ये टाइम बाउंड है, हमारे को कंपलसरी है पे करना टाइम पे. ठीक है, अब डरना नहीं है. दादा आप सोचोगे अभी मैम इतना ही एक्सप्लेन कर रही है तो ये कब करेंगे? अगर आपको ये समझ आ गया, ये मिनटों में होगा. ठीक है, नाउ स्टूडेंट्स, सो दीज आर दी थिंग्स वी नीड टू नो अबाउट दैट ऑनर्स फंड, बोरर फंड. रिपीट करूंगी, इक्विटी को हम ऑनर फंड भी कहते हैं, डेट को हम बोरर फंड भी कहते हैं. इक्विटी में क्या क्या आता है? ऑनर फंड में आपकी रिटेन अर्निंग, इक्विटी शेयर्स, प्रेफरेंस शेयर, बोरर फंड में आपके डिबेंचर्स, लोन्स, बॉन्ड्स, ये आते हैं, और उसके बारे में मैंने आपको बता दिया. अब पढ़ते हैं कि अब आपने विच सोर्स यू नीड टू यूज, यू नीड टू चूज, यू नीड टू सिलेक्ट टू फुलफिल योर रिक्वायरमेंट. अब आप इन दोनों में से ऑनर्स फंड या बोरर फंड, डिबेंचर, लोन्स या फिर इक्विटी शेयर, प्रेफरेंस शेयर, आप कौन सा सोर्स यूज करोगे, तो वो आपको गाइड करने के लिए कुछ फैक्टर्स हैं, और ये फैक्टर्स भी उन्हीं में आते हैं, ये जो करवाए हैं ना आपको, लेकिन ये आपकी अंडरस्टैंडिंग के लिए बहुत जरूरी थे. सो स्टूडेंट्स, नाउ वी विल कंसीडर द फैक्टर्स. फैक्टर्स का मतलब है वो बातें ध्यान में रखना जिसके बेस पे आप डिसीजन ले पाओ कि यस दिस सोर्स विल बी गुड फॉर मी और दिस सोर्स विल नॉट बी गुड फॉर मी. तो नाउ वी विल स्टडी अबाउट द डिफरेंट फैक्टर्स. आज का हमारा टॉपिक क्या है? फैक्टर्स अफेक्टिंग द चॉइस ऑफ सोर्सेज ऑफ फंड्स. तो उसमें आपका क्या ऑब्जेक्टिव, लर्निंग ऑब्जेक्टिव क्या रहेगा? आफ्टर स्टडिंग दिस टॉपिक, फैक्टर्स अफेक्टिंग द चॉइस ऑफ सोर्सेज ऑफ फंड, यू विल बी एबल टू एक्सप्लेन दैट फैक्टर्स अफेक्टिंग द चॉइस ऑफ सोर्सेज ऑफ फंड. मतलब आपको जो फैक्टर हैं वो एक्सप्लेन करने आ जाएंगे कि हाँ ये पर्टिकुलर फैक्टर का मतलब क्या है और क्या रोल है सिलेक्शन में पर्टिकुलर सोर्स को चूज करने में. नाउ फर्स्ट वन इज कॉस्ट. भाई आप जब आप, अब आपने यहाँ पे दो चीजें ध्यान में रखनी है. हम चूज क्या करने जा रहे हैं? हम सोर्स ऑफ फंड चूज करने जा रहे हैं. फॉर व्हाट पर्पस? टू फुलफिल आवर रिक्वायरमेंट. कौन सी? लॉन्ग टर्म रिक्वायरमेंट. आपके ज्यादा सा पैसे जो आपको चाहिए, 50 लाख रुपए चाहिए,
आपको चाहे एक्सपेंशन के लिए, मॉडर्नाइजेशन के लिए, डाइवर्सिफिकेशन के, वट एवर इज द पर्पज, आपकी रिक्वायरमेंट है लॉन्ग टर्म की. अब वो लॉन्ग टर्म की रिक्वायरमेंट या तो ऑनर फंड से पूरी होगी, इक्विटी से, या बोरर फंड से, डेट से पूरी होगी. लेकिन अब आप कौन सा चूज करोगे, भाई डेट चूज करूं या ऑनर्स फंड यूज करूं, तो भाई डेट यूज करूं या इक्विटी चूज करूं, तो ये आपको चूज करने में हेल्प करेंगे. वो सबसे पहला है कॉस्ट. भाई कॉस्ट क्या होगी, अगर मैं कॉस्ट किसकी, ऑनर्स फंड की, बोरर फंड की, आपने कॉस्ट जज करनी है. वो क्या है, कॉस्ट दो तरह की होती है, फ्लोटेशन कॉस्ट, कॉस्ट टू यूटिलाइज फंड. अब ये फ्लोटेशन कॉस्ट आपके लिए नया होगा, लेकिन सुनो क्या है, बड़ा आसान है. फ्लोटेशन कॉस्ट वो होती है जब आपने कोई सोर्स से पैसे इकट्ठे करने हैं, अभी उसके लिए अभी पैसे वहां से आएंगे नहीं, अभी टाइम लगेगा, लेकिन उसकी प्रोसेसिंग के लिए जो खर्चा है, व्हाटएवर अमाउंट वी आर गोइंग टू स्पेंड इन द प्रोसेसिंग ऑफ रेजिंग फंड्स, उसके लिए जो प्रोसेसिंग में जो खर्चा होगा, जैसे कि बैंक से लोन लेना है, अभी लोन लिया नहीं है, मिला नहीं है पैसे, उसके लिए जो फाइल का खर्चा हो गया, भाई फाइल बनानी है, वो इवैल्यूएशन होगी, प्रॉपर्टी की इवैल्यूएशन होगी, वो इन्वेस्टिगेशन करेंगे सारी, है ना, तो उसके लिए फाइल बनेगी हमारी, प्रॉपर फाइल बनेगी, उसमें कुछ कागज पत्र लगेंगे, फॉर्मेलिटीज होंगी, कुछ स्टैम्प पेपर्स लगेंगे, तो ये सारी चीजें जो है ये फॉर्मेलिटीज हैं, ये हमारा प्रोसेसिंग का खर्चा है. तो वो जो फाइल चार्जेस हैं फॉर टेकिंग लोन, दैट इज द फ्लोटेशन कॉस्ट. फ्लोटेशन कॉस्ट क्या है, वट एवर मनी वी आर गोइंग टू स्पेंड टू रेज फंड्स, अभी रेज किए नहीं है, लेकिन उसके खर्चा जो आएगा, उसको रेज करने के लिए, पैसे इकट्ठे करने के लिए जो खर्चा आएगा, उसको हम कह रहे हैं. अब ये खर्चा किसमें ज्यादा होता है, आप याद रखना, इक्विटी शेयर का आपको मैंने एग्जांपल दिया था कि इफ यू वांट टू इशू इक्विटी शेयर्स और प्रेफरेंस शेयर या डिबेंचर्स, हमें प्रोस्पेक्टस भी बनाना पड़ता है. प्रोस्पेक्टस क्या है, बुकलेट है, भाई आप लोगों को इक्विटी शेयर इशू करने जा रहे हो, प्रेफरेंस शेयर इशू करने जा रहे हो, तो लोग आपके बिजनेस में क्यों इन्वेस्ट करें, क्यों करें, तो उसके लिए आप एक बुकलेट बनाओगे, जो हमने ऑलरेडी वी हैव स्टडीड इन चैप्टर 2, दैट प्रोस्पेक्टस. प्रोस्पेक्टस में क्या होगा, दैट बिजनेस फॉर्म दे आर गोइंग टू राइट अबाउट देयर ऑब्जेक्टिव्स, दैट देयर प्लान अबाउट द बिजनेस, ये सारे का सारा उसमें डिस्कस किया होगा. आपको बताएंगे कि हाँ जी ये हमारी विजन है, ये हमारा मिशन है, ये हमारे ऑब्जेक्टिव्स हैं, ये हमारा प्लान है, व्हाट बिजनेस वी आर गोइंग टू क्रिएट. तो ये आप क्या करोगे, आप उस बुकलेट को पढ़ोगे और फिर डिसीजन लोगे कि आई शुड इन्वेस्ट और नॉट. तो वो बुकलेट बनाना जरूरी है, अदरवाइज आपको इन्फॉर्मेशन कैसे मिलेगी कि उनका प्लान क्या है, उनके ऑब्जेक्टिव क्या है, उनकी विजन क्या है, उनका मिशन क्या है. तो बाय नोइंग दिस ओनली यू विल टेक द डिसीजन कि उसकी प्रॉफिटेबिलिटी, उसका रिस्क, ये सारा आप जज करके फिर डिसीजन लोगे. तो ये प्रोस्पेक्टस का खर्चा क्या है, उसमें बड़ी सारी फॉर्मेलिटीज भी हैं. तो यू दैट बिजनेस फॉर्म दे हैव टू स्पेंड मनी फॉर दिस. तो ये है इक्विटी शेयर, प्रेफरेंस शेयर, डिबेंचर शेयर्स का खर्चा जो हमने प्रोस्पेक्टस बनाना है, और लोन के लिए वो फाइल चार्ज. अब आप देखोगे कि दोनों में से खर्चा किसका ज्यादा है, फ्लोटेशन कॉस्ट किसकी ज्यादा है, लोन की फ्लोटेशन कॉस्ट ज्यादा है, लोन का जो फाइल का खर्चा है दैट इज मोर, और प्रोस्पेक्टस एक्सपेंसेस आर मोर, फॉर्मेलिटीज आर मोर. बाय कंपेयरिंग दिस यू विल टेक द डिसीजन. तो यहाँ पे हम आप जब डिटेल में आगे पढ़ोगे तो आपको खुद ही पता लग जाएगा कि हाँ जी किसमें खर्चे ज्यादा होते हैं, किसमें कम होते हैं. तो यहाँ पे हम बताएंगे कि यू विल चूज द सोर्स विच हैज लेस फ्लोटेशन कॉस्ट. तो आप वो सोर्स चूज करोगे जिसकी फ्लोटेशन कॉस्ट, एक्स्ट्रा खर्चे हैं, वो कम होंगे. उसके बाद दूसरा कॉस्ट टू यूटिलाइज. भाई अगर आप डिबेंचर इशू करते हो तो क्या देना पड़ेगा, प्रिंसिपल अमाउंट एज वेल एज इंटरेस्ट अमाउंट, फिक्स्ड रेट ऑफ इंटरेस्ट. ये है कॉस्ट टू यूटिलाइज का मतलब क्या है, कि आपको उसके लिए देना क्या पड़ेगा वापस, वो हमारा इंटरेस्ट अमाउंट, प्रिंसिपल अमाउंट. अगर हम इक्विटी शेयर इशू करते हैं तो डिविडेंड देना पड़ेगा, वो भी कंपलसरी नहीं है. एंड इफ वी इशू इक्विटी शेयर, प्रिंसिपल अमाउंट वी हैव टू पे, एंड दैट इज नॉट कंपलसरी टू पे, दैट व्हेन वी हैव टू पे एट द टाइम ऑफ लिक्विडेशन. मतलब इक्विटी शेयर के जो हमें यूज करने पे क्या देना पड़ेगा, डिविडेंड कंपलसरी नहीं, प्रिंसिपल अमाउंट वो एट द टाइम ऑफ लिक्विडेशन, कितना इजी है. लेकिन डिबेंचर के लिए आपका प्रिंसिपल अमाउंट भी देना कंपलसरी है, आपका इंटरेस्ट अमाउंट भी देना कंपलसरी है ऑन टाइम. इफ देयर इज प्रॉफिट और लॉस इट डजंट मैटर. तो क्या आपने ये देखना है कि कॉस्ट किसकी कम है, भाई ऑनर्स फंड की कम है, ऑनर्स फंड इक्विटी शेयर प्रेफरेंस शेयर इसकी कम है या इसकी कम है. तो आफ्टर कंपैरिजन यू विल टेक द डिसीजन. अगर आप कॉस्ट कम रखना चाहते हो तो यू विल गो फॉर इक्विटी शेयर और प्रेफरेंस शेयर. अदरवाइज अगर आपको लगता है कि चलो कोई बात नहीं, हमें कॉस्ट से कोई मतलब नहीं है, यू कैन गो फॉर डिबेंचर.
तो ये आपके लिए कॉस्ट को ध्यान में रखना है, मतलब सबसे पहले आपने देखना है कि जहां से आपको कॉस्ट कम लगेगी दैट सोर्स यू विल चूज. अगर इक्विटी शेयर में कॉस्ट कम आती है तो इक्विटी शेयर यू विल चूज, प्रेफरेंस शेयर में कम आती है प्रेफरेंस शेयर यू चूज, इफ डिबेंचर्स विल बी लेस कॉस्टली देन चूज डिबेंचर. ये हो गया पहला फैक्टर. तो मतलब बेस्ड ऑन कॉस्ट यू विल टेक द डिसीजन. उसके बाद फाइनेंशियल पोजीशन, भाई कंपनी की फाइनेंशियल पोजीशन कैसी है, दैट व्हाट इज देयर कैश इनफ्लो एंड आउटफ्लो, भाई उनकी जेब में कितने पैसे हैं, सेल्स करने के बाद पैसे कब आते हैं, कितने आते हैं, या उनकी सेल्स कितनी है. तो बेस्ड ऑन फाइनेंशियल पोजीशन, अगर हमारी कंपनी की स्ट्रॉन्ग फ्लो पोजीशन है, स्ट्रॉन्ग कैश फ्लो पोजीशन है, या स्ट्रॉन्ग फाइनेंशियल पोजीशन है, अच्छी है, बढ़िया सेल होती है, डिमांड भी अच्छी है, प्रॉफिट भी अच्छा हो जाता है, देन यू कैन गो फॉर डिबेंचर्स. आप बोरोड फंड के लिए जा सकते हो, चाहे लोन ले लो चाहे डिबेंचर इशू कर दो. क्यों? क्योंकि आपकी जेब में बथेरे पैसे हैं, एंड इफ यू हैव टू पे प्रिंसिपल अमाउंट और इंटरेस्ट रेट, वो जो डिबेंचर इशू किए हैं उस पे देना भी पड़ जाए कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि बर्डन है आपको कंपलसरी है पे करना. अब जब आपकी कैश फ्लो पोजिशन अच्छी है तो यू कैन गो फॉर बोरोड फंड. लेकिन अगर आपकी कैश फ्लो पोजिशन वीक है, आपकी आपको सेल तो होती है लेकिन पैसे जो है लोग बड़े टाइम लगा के देते हैं, क्रेडिट बेसिस पे देते हैं, कैश कम आता है, तो उस टाइम में देखो कैश कम आए ज्यादा आए, डिबेंचर होल्डर्स को अपना प्रिंसिपल अमाउंट टाइम पे चाहिए एज वेल एज इंटरेस्ट अमाउंट टाइम पे चाहिए. तो फिर उस टाइम में आपके लिए बड़ा मुश्किल हो जाता है डिबेंचर से या लोन के से पैसे इकट्ठे करके वापस करना. तो देन यू कैन चूज इक्विटी. तो आप उस केस में आप इक्विटी शेयर, प्रेफरेंस शेयर इशू कर सकते हैं जब आपकी कैश फ्लो पोजिशन अच्छी ना हो, आपका फाइनेंशियल पोजिशन, आपकी जेब में सुटेबल पैसे ना हो ताकि आप इसका जो खर्चा है वो पे कर पाए. तो ये हमारा हो गया फाइनेंशियल पोजीशन. अब उसके बाद हम चलते हैं फॉर्म्स ऑफ ऑर्गेनाइजेशन. अब फॉर्म्स ऑफ ऑर्गेनाइजेशन हम दो एग्जांपल लेते हैं, पार्टनरशिप, जॉइंट स्टॉक कंपनी. अब पार्टनरशिप आपको पता है दैट एटलीस्ट टू पार्टनर्स दे कैन स्टार्ट देयर बिजनेस, और दैट दैट और एंड जॉइंट स्टॉक कंपनी दैट दिस आर प्राइवेट लिमिटेड कंपनी और पब्लिक लिमिटेड कंपनी, जहां पे आप दो मेंबर से स्टार्ट कर सकते हो प्राइवेट लिमिटेड कंपनी, और सेवन मेंबर्स, मिनिमम सेवन मेंबर्स पब्लिक लिमिटेड कंपनी. लेकिन जो पार्टनरशिप फॉर्म है, हम यहाँ पे फॉर्म ऑफ बिजनेस की बात कर रहे हैं, फॉर्म ऑफ ऑर्गेनाइजेशन. तो जो पार्टनरशिप फॉर्म है दे कैन नॉट इशू इक्विटी शेयर्स, प्रेफरेंस शेयर, डिबेंचर्स. तो वो पार्टनरशिप फॉर्म है, सिर्फ कैपिटल लाएंगे, वहां पे शेयर का कोई रोल नहीं है. तो इफ यू वॉन्ट टू इशू इक्विटी शेयर, यू वॉन्ट टू इशू प्रेफरेंस शेयर, You want to issue debenture, तो वो कौन कर सकता है? Joint stock company ही कर सकती है. तो ये depends upon the आपका business कैसा है, आपका कौन सा business है, क्या form है अपने आपके business की, joint stock company है या profit partnership है या cooperative society है या फिर sole proprietorship है. According to this, you have option of sources of fund. मतलब आपके पास option जो है वो business की form के हिसाब से होगी, कि partnership के पास तो ये वाले sources है ही नहीं, debentures, loan they can take. Debentures, equity share, preference share, they cannot go for this. तो फिर हमारे पास क्या है? तो अगर आप joint stock company खोलोगे तभी आपको ये options मिलेंगी. Otherwise, partnership है तो आपके पास क्या सोर्स होगा? आपके पास लोन का सोर्स होगा, कि यू कैन टेक लोन बट यू कैन नॉट इशू इक्विटी शेयर, प्रेफरेंस शेयर, डिबेंचर्स, ये नहीं कर सकते आप. तो इट डिपेंड्स अपॉन that type of business also, कि आपका business कौन सा है, उस हिसाब से आपको sources मिलेंगे जिससे आप अपने पैसे इकट्ठे कर सकते हो. Then we will talk about purpose. What is your purpose? To raise funds. उसके ऊपर भी depend करता है कि कौन सा source अच्छा होगा. Means based on purpose. अब purpose क्या है? Seasonal. भाई हमारे जैसे winter clothes हम बनाते हैं, winter season आने वाला है, हमें उसके लिए clothes बनाने हैं, तो आपकी क्या seasonal requirement है? या फिर जैसे आप राखी festival आ गया तो राखी पे मिठाइयाँ ज्यादा बनेगी, नए कपड़े बनेंगे, तो दैट मीन्स जो शॉपकीपर्स हैं, मैन्युफैक्चरर्स हैं, उनकी जो वर्किंग कैपिटल की रिक्वायरमेंट है वो ज्यादा होगी. भाई उनको ये शॉर्ट पीरियड के लिए, ओनली सीजन के लिए उनकी रिक्वायरमेंट है, तो उसके हिसाब से आप अपने फैक्टर, अपने जो सोर्सेज हैं वो चूज करोगे. अब जैसे एक्सपेंशन है, मैंने आपसे साथ ये एग्जाम्पल लिया था, एक्सपेंशन है, यू नीड 50 लाख रुपीज, तो उसके लिए आपके पास जो सोर्सेज कौन से होंगे? लॉन्ग टर्म सोर्सेज, इक्विटी शेयर्स, प्रेफरेंस शेयर, डिबेंचर्स, लोन्स. तो फिर आप वही सोचोगे कि अकॉर्डिंग टू पर्पस यू नीड टू टेक द डिसीजन कि आपके लिए कौन सा सुटेबल सोर्स रहेगा. तो ये हमारा हो गया शॉर्ट टर्म के लिए, ये हो गया लॉन्ग टर्म के लिए. तो यहाँ पे आप शॉर्ट टर्म सोर्सेज चूज करोगे और यहाँ पे लॉन्ग टर्म, मतलब आपने ये देखना है कि आपका पर्पस क्या है. उसके बाद टाइम पीरियड,
टाइम पीरियड पर्पस के साथ साथ व्हाट इज योर टाइम पीरियड टू रेज फंड्स, अमाउंट ऑफ रेजिंग फंड्स, तो वो अगर लॉन्ग पीरियड है तो लॉन्ग पीरियड के ह्यूमन रिसोर्सेज है, शॉर्ट पीरियड के लिए आप कमर्शियल पेपर, ट्रेड क्रेडिट, पब्लिक डिपॉजिट आप वो यूज कर सकते हो, लीज फाइनेंसिंग यूज कर सकते हो, तो वो आपका डिपेंड करता है कि फॉर लॉन्ग पीरियड और शॉर्ट पीरियड। अब उसके बाद रिस्क प्रोफाइल, कुछ सोर्सेज हैं जिसमें रिस्क ज्यादा हो। अब रिस्क क्या, रिस्क ऑफ पेमेंट, फाइनेंशियल रिस्क की बात कर लेते हैं, और कुछ होते हैं जिसमें हमारा जो है लेस रिस्की होते हैं सोर्सेज, लेस रिस्की। यहाँ पे रिस्क का मतलब ये है कि आपको पे क्या करना पड़ेगा वो याद रखना, फाइनेंशियल रिस्क कहा है मैंने। फाइनेंशियल रिस्क का मतलब क्या होता है कि व्हाट यू हैव टू पे, जो मैंने आपको यहाँ बताया था ना कॉस्ट टू यूटिलाइज, वो है हमारा रिस्क। तो अब जो हमारे डेट हैं, डिबेंचर्स हैं, लोन है, वो मोर रिस्की है। क्यों? बिकॉज आपको प्रिंसिपल अमाउंट भी टाइम पे करना है और आपको इंटरेस्ट अमाउंट भी टाइम पे पे करना है, तो वो आपके लिए मोर रिस्की हुआ कि उसमें क्या है, मोर फाइनेंशियल रिस्क। मोर फाइनेंशियल रिस्क का मतलब है यू हैव टू पे एट एनी कॉस्ट, वेदर देयर इज अ प्रॉफिट और लॉस, यू हैव टू पे। तो ये हमारे लिए हो गया, आपने रिस्क को कंसीडर करना है कि विच सोर्स इज मोर रिस्की एंड विच इज लेस रिस्की। तो आप, आपको लगता है कि अगर हमारा जो है मोर रिस्की कौन सा होगा, आपका बोरोड फंड्स, डिबेंचर हो गए, लोन्स हो गए, ये हो गए, और लेस रिस्की कौन से होंगे, इक्विटी शेयर, प्रेफरेंस शेयर। क्यों? बिकॉज इस पे आपने डिविडेंड देना है, इट इज नॉट कंपल्सरी टू पे, प्रॉफिट नहीं होंगे तो नहीं दोगे। और प्रिंसिपल अमाउंट, कैपिटल आपने कब वापस करनी है, एट द टाइम ऑफ लिक्विडेशन। तो आपने, ये भी आपके लिए एक फैक्टर है कि यू कैन कंसिडर दैट सोर्स इज लेस रिस्की और मोर रिस्की। अब उसके बाद बात करते हैं हम कंट्रोल की। कंट्रोल का मतलब क्या है, पार्टिसिपेशन इन मैनेजमेंट, हु रन्स द बिजनेस। अब आपने ये देखना है कि वट एवर सोर्स यू आर गोइंग टू यूज, हाउ इट विल अफेक्ट आर पार्टिसिपेशन इन मैनेजमेंट, मैनेजमेंट में कैसे इफेक्ट करेगा, कंट्रोल पे कैसे इफेक्ट करेगा। तो अगर हम इक्विटी इशू करते हैं, इक्विटी शेयर इशू करते हैं, तो भाई नए नए शेयर होल्डर्स आएंगे, इक्विटी शेयर होल्डर्स आएंगे, दे विल हैव वोटिंग राइट, उनके पास वोटिंग राइट भी होगा, दे विल पार्टिसिपेट इन मैनेजमेंट, वो मैनेजमेंट में हिस्सा भी लेंगे, डिसीजन भी लेंगे और बिजनेस को चलाएंगे भी। लेकिन अगर हम डिबेंचर इशू करते हैं, लोन लेते हैं, देन दैट योर कंट्रोल, डिसीजन मेकिंग, बिजनेस जो है, बिजनेस की मैनेजमेंट कोई अफेक्ट नहीं होगी। वहां पे हमें क्या करना है, सिर्फ एक कोलेटरल सिक्योरिटी अरेंज करनी है, वो भी सिक्योर डिबेंचर के लिए, अनसिक्योर के लिए नहीं। अगर हम लोन लेते हैं देन कोलेटरल सिक्योरिटी इज मस्ट। तो आपने यहाँ पे देखना है कि वट एवर सोर्स यू आर गोइंग टू यूज, हाउ इट विल अफेक्ट द कंट्रोल ऑफ द कंपनी, कंपनी का जो मैनेजमेंट है उसको कौन सा सोर्स जो है अफेक्ट करेगा और कौन सा नहीं करेगा। तो यहाँ पे इक्विटी जो है वो अफेक्ट करेगा, क्योंकि दे हैव वोटिंग राइट, दे कैन अफेक्ट द मैनेजमेंट, बट डेट, बोरोड फंड्स, दे कैन। अब यहाँ पे मैंने इक्विटी और डेट जब यूज किया, इसको याद रखना, इक्विटी का मतलब ऑनर्स फंड, डेट का मतलब बोरोड फंड। अब उसके बाद हम चले जाते हैं नेक्स्ट, फ्लेक्सिबिलिटी एंड ईज। फ्लेक्सिबिलिटी एंड ईज का मतलब है वो कौन सा सोर्स है जहां पे बड़ी सारी फॉर्मेलिटीज करनी पड़े, मोर फॉर्मेलिटीज आर देयर, लेंथी प्रोसेस इज देयर, तो वो हमारे को, जैसे हैं इक्विटी शेयर्स, हमारे डिबेंचर्स हो गए, वहां पे प्रोस्पेक्टस बनाना, और जो है कंपनी एक्ट 2013 के प्रोविजंस को फॉलो करना, वो सेबी की गाइडलाइंस, सिक्योरिटीज एंड एक्सचेंज बोर्ड ऑफ इंडिया उसकी कुछ गाइडलाइंस हैं, रूल्स हैं, रेगुलेशंस हैं, हमें फॉलो करने पड़ते हैं। तो आपने यहाँ पे देखना है कि कहाँ पे कम फॉर्मेलिटीज हैं, तो उसके बेस पे आप डिसीजन ले सकते हो, एंड कहाँ पे ज्यादा फॉर्मेलिटीज हैं, अकॉर्डिंग टू फॉर्मेलिटीज, अकॉर्डिंग टू ईज यू कैन चूज द सोर्स। उसके बाद नेक्स्ट, टैक्स बेनिफिट। आपको पहले पता ही है टैक्स बेनिफिट, विच सोर्स इज गिविंग यू टैक्स बेनिफिट। आपको पता है ये सबसे जो टैक्स बेनिफिट है ये हमारे सोर्स को अट्रैक्टिव बनाता है, दैट विच सोर्स मेक्स विच दैट टैक्स बेनिफिट मेक्स विच सोर्स चीपर एंड अट्रैक्टिव, दैट इज डिबेंचर्स एंड लोन्स। जो इक्विटी शेयर्स हैं या प्रेफरेंस शेयर्स हैं, इस पे जो हम डिविडेंड पे करते हैं, व्हाटएवर डिविडेंड अमाउंट वी आर गोइंग टू पे, दैट इज नॉट गिविंग टैक्स बेनिफिट, वो हमें टैक्स का बेनिफिट नहीं देता है। बट हमारे डिबेंचर्स, लोन, इस पे जो हमने इंटरेस्ट का अमाउंट पे किया है, दैट इज गिविंग टैक्स बेनिफिट। मैं आपको सिंपल लफ्जों में इसलिए टैक्स बेनिफिट की बात बता रही हूँ कि हम एक अपना टेक्निकल वर्ड्स भी यूज कर सकते हैं, वो क्या है, दैट वट एवर इंटरेस्ट अमाउंट वी आर पेइंग ऑन डिबेंचर्स एंड लोन, दैट विल बी कंसिडर्ड एज एन एक्सपेंस एंड दैट विल बी डिडक्टेड फ्रॉम द प्रॉफिट एंड रिमेनिंग प्रॉफिट विल बी टैक्सेबल। तो मतलब क्या हुआ, शॉर्ट में बताती हूँ,
कि जो हम इंटरेस्ट पे करेंगे डिबेंचर पे या लोन पे उसको एक्सपेंसेस मान के हम प्रॉफिट्स में से लेस कर देते हैं, जितना प्रॉफिट आया उस पे से लेस कर देंगे तो हमारा जो है वो प्रॉफिट कम हो गया, उस पे टैक्स लगेगा। तो जैसे सपोज करो 5 लाख था प्रॉफिट, 5 लाख पे हमने टैक्स देना था कितना, 10%। अब वो कितना पे करना था हमने, 50,000। अब हमारे पास जो है हमने लोन लिया हुआ था या डिबेंचर इशू किए थे एंड वी हैव टू पे, हमने उसपे इंटरेस्ट दिया कितना, वी है वी पेड इंटरेस्ट, वो हमने दिया 50,000। चलो 1 लाख लोन, 1 लाख, 1 लाख वी हैव पेड इंटरेस्ट अमाउंट। तो अब इसको माइनस करेंगे प्रॉफिट में से, कितना बच गया, 4 लाख। नाउ वी नीड टू पे 10% टैक्स ऑन 4 लाख, कितना, 40,000। 10% ऑफ 4 लाख, 40,000। तो यहाँ पे हमने कितना टैक्स पे किया, 50,000। और जब हमने डिबेंचर से पैसे इकट्ठे किए या लोन से पैसे इकट्ठे किया तो हम कितना टैक्स पे कर रहे हैं, 10% के हिसाब से 40,000 ओनली। तो 10,000 बच गया ना। तो दिस इज द टैक्स बेनिफिट एंड दिस इज द रीजन व्हाई दैट मेक्स द मेक इटसेल्फ द चीपर और अट्रैक्टिव सोर्स। आपको कई बार क्वेश्चन आ सकता है व्हाई दैट इज अ चीपर सोर्स और अट्रैक्टिव सोर्स, क्यों है अट्रैक्टिव, बिकॉज इट इज गिविंग यू टैक्स बेनिफिट। वो आप ऐसे एक्सप्लेन करके कैलकुलेट करके आप बता सकते हो। तो ये हमारे पास हो गया। उसके बाद हमारे पास लास्ट आता है, दैट इज इफेक्ट ऑन क्रेडिट वर्थीनेस। इफेक्ट ऑन क्रेडिट वर्थीनेस, देखो हमारी रेपुटेशन पे भी कुछ सोर्सेज का असर पड़ता है। रेपुटेशन, क्रेडिट वर्थीनेस, आप सिंपल लफ्जों में रेपुटेशन, रिलायबिलिटी या आपकी जो मार्केट में आपकी एक गुडविल है, हम उसकी बात करते हैं। अब देखो दो तरह के डिबेंचर हम इशू करते हैं, सिक्योर्ड अनसिक्योर्ड। सिक्योर्ड का मतलब होता है कि जहां पे आप कुछ गिरवी रख के यू आर गोइंग टू डिपॉजिट कोलैटरल सिक्योरिटी, और फिर आपने अपने कोलैटरल, मैंने कोई अपनी अपने प्रॉपर्टी के पेपर गिरवी रखे और फिर डिबेंचर से मैंने पैसा इकट्ठा किया। अब अगर मैं डिबेंचर के पैसे नहीं देती, वापस नहीं करती, तो दे विल सेल माई एसेट, मेरी प्रॉपर्टी के पेपर वो बेचेंगे, अपने पैसे इकट्ठे कर लेंगे, तो कोई टेंशन नहीं उनको। लेकिन जब मैंने ऐसा किया कि आई हैव डिपॉजिटेड माई कोलैटरल सिक्योरिटी, मैंने कोई अपनी फिक्स्ड एसेट्स को गिरवी रख के सिक्योर डिबेंचर इशू किए, तो उसका इफेक्ट किस पे होगा, अनसिक्योर डिबेंचर्स पे। अनसिक्योर जिन्होंने अपने बिजनेस में, हमारे बिजनेस में पैसा तो लगाया, लेकिन उनके लिए मैंने कोई गिरवी नहीं रखा कुछ भी, तो उनको, उनका हर वक्त रहेगा कि मेरे पैसे मेरे को मिलेंगे कि नहीं मिलेंगे। डिबेंचर होल्डर्स की ये स्टेट ऑफ माइंड है, तो दे विल गेट देयर मनी बैक और नॉट। तो क्या है, कल को जब उनको पता लगेगा कि इनके लिए तो आपने अपने डिपॉजिट की है, कोई ना कोई कुछ गिरवी रखी है फिक्स्ड एसेट्स, तो भाई उनको तो पैसे मिल जाएंगे, हमारा डाउटफुल ही रहेगा, देन पीपल विल नॉट बी इंटरेस्टेड टू इन्वेस्ट इन अनसिक्योर्ड डिबेंचर। तो आपकी रेपुटेशन पे उनको लगेगा कि भाई ये बिजनेस तो सारे के सारे पैसे जो है ये इन्हीं के ऊपर खर्च कर रहे हैं, उनके फिक्स्ड एसेट्स इन्हीं के पास चली गई, तो कल को फिक्स्ड एसेट्स भी वो ये वाले ले जाएंगे और हमारे लिए कुछ भी ना बचा फिर। सो दे आर लीस्ट इंटरेस्टेड टू इन्वेस्ट इन अनसिक्योर्ड डिबेंचर, मतलब जिन्होंने, जिनको कुछ भी बिजनेस फॉर्म गिरवी नहीं रखती है, तो वो जो है वो आपके बिजनेस में पैसा इन्वेस्ट करने में लीस्ट इंटरेस्टेड होंगे। तो ये है इफेक्ट ऑन क्रेडिट वर्थीनेस, दैट आपकी आपकी रेपुटेशन पे क्या फर्क पड़ेगा, जो अनसिक्योर्ड डिबेंचर्स हैं वो आपके बिजनेस में इन्वेस्ट नहीं करना चाहिए। तो स्टूडेंट्स, टुडे वी हैव डिस्कस, सॉरी वी वोंट बी एबल टू दैट आस्क यू द क्वेश्चंस। आप स्क्रीनशॉट लेना चाहें तो यू कैन टेक स्क्रीनशॉट। तो चलो अभी कोशिश कर लेते हैं कुछ क्वेश्चंस पूछने की। तो स्टूडेंट, वी हैव स्टडीड अबाउट द फैक्टर्स अफेक्टिंग द चॉइस ऑफ सोर्सेज ऑफ फंड, चाहे वो कॉस्ट है, फाइनेंशियल पोजीशन, फॉर्म्स ऑफ ऑर्गेनाइजेशन, पर्पस, टाइम पीरियड, रिस्क प्रोफाइल, कंट्रोल, फ्लेक्सिबिलिटी एंड ईज, टैक्स बेनिफिट, सिक्योर्ड इफेक्ट ऑन क्रेडिट वर्थीनेस। आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं एंड देन इट विल बी इजी फॉर यू टू अंडरस्टैंड। चलो अब आपसे फटाफट एक क्वेश्चन पूछती हूँ कि आपके लिए, हाँ जी आज व्हाट्सएप पे, हाँ जी स्टूडेंट्स, मुझे ये बताइए कि ऑनर्स फंड का दूसरा नाम मैंने आपको क्या बताया, व्हाट इज द अनदर नेम ऑफ ऑनर्स फंड, वन वर्ड आंसर। हाँ जी हरिया बेटा, दोज हु आर वॉचिंग दे आर प्रेजेंट। हाँ जी आई गॉट आंसर फ्रॉम अवनीत, वंशिका, वेरी गुड, दिया, दैट इज इक्विटी, वेरी गुड। अच्छा हाँ जी रमजोत, वेरी गुड, राइट आंसर। अच्छा, that what is the another name of borrowed fund,
another name of borrowed fund. Anji, very good. Avneet has given the right answer. That is debt. Ramjot, right answer, debt. Vanshika, debt. Very good. Bhai, other baki bhi answer do. Anji, Prabji Singh, debt. Then Rajpreet Kaur, she has given answer for previous question, equity shares. Very good, students. Anji, Diya, debt. Okay, very good. Amit Pal, equity, beta, equity for first question's answer. That means honors fund ko dusra naam hai, equity shares. Equity shares nahi, equity. And borrowed funds ka dusra naam hai, debt. Equity ke andar humare equity shares, preference share aate hain. Wo honors fund keh rahe hai na, usme dono aayenge. Aur debt mein humare debentures bhi aayenge, bonds bhi aayenge, loan bhi aayega. Amit Pal, yes. He has written the next answer also, that debt for borrowed fund. Very good. Diksha also has given the right answer. Achha, mujhe batao. If your company's business financial position is strong, तो वो अपना डेट से पैसा इकट्ठा कर सकते हैं या नहीं? Yes or no? हाँ जी. If their financial position is good, then yes. Very good. Avneet, Vanshika, Mannat, they have given right answer that yes, we can raise funds by issuing debentures. अच्छा. Tarunjot, yes. Diya, yes. Very good. अच्छा, अब मुझे बताओ कि अगर हम देखें that we don't want to dilute the control. हम control जो है अपने हाथों से नहीं जाने देना चाहते. Then if we don't want dilution of control, participation in management, तो उसके लिए आपके लिए debt अच्छा रहेगा या equity अच्छा रहेगा? Honors fund, equity share, preference share अच्छे रहेंगे या debt? बताओ. Very good. Vanshika has given the right answer. Debt will be suitable. हाँ जी बेटा, those who have given equity answer, बेटा इक्विटी से क्या होगा? जो इक्विटी में इन्वेस्ट करेंगे, they will become the shareholder. Shareholder कौन होते हैं? Owner, and they have voting right. They will participate in management. तो जब हम कंट्रोल में अपना इफेक्ट नहीं चाहते, कंट्रोल में और कोई इंटरफेरेंस नहीं चाहते, we will go for debt only. Yes, Diya, Amit Pal, Tarun Jyot, Prabjit, that Mannat, Sukham, that Diksha, Rajpreet, very good, Avneet, right answer. हाँ जी, अगला क्वेश्चन. हाँ जी स्टूडेंट्स, which source is giving us tax benefit? Tax benefit हमें कौन सा source देता है? Tax benefit, हाँ जी बेटा, हाँ जी very good. I got answer from Vanshika. अभी बाकियों को भी लिखने दो. हाँ जी, which source is giving us tax benefit? हाँ जी, Avneet Kaur right answer, Rajpreet Kaur right answer, debentures and loans, bank loan. और डिबेंचर ये हमें टैक्स बेनिफिट देते हैं. वेरी गुड स्टूडेंट्स, राजप्रीत, अवनीत, वंशिका, दे हैव गिवन राइट आंसर. अच्छा, अब अगला क्वेश्चन मुझे ये बताइए कि हमारे पास अगर जो हमारे फ्लोटेशन कॉस्ट या कॉस्ट की बात करें, ये वाला, तो वो किसमें कम होती है? इक्विटी शेयर में फ्लोटेशन कॉस्ट कम होती है या डेट में, बोरोड फंड में ये कम होती है फ्लोटेशन कॉस्ट? हाँ जी, यस, आई गॉट आंसर. दिया, राइट आंसर. हाँ जी, वंशिका, राइट आंसर. यहाँ पे बेटा, यहाँ पे आप देखना, फ्लोटेशन कॉस्ट जब हम बात करते हैं तो आप लिख सकते हो इक्विटी शेयर्स, प्रेफरेंस शेयर, डिबेंचर्स, बोरोड, वो अब दोनों का मिक्स है. इक्विटी शेयर, प्रेफरेंस शेयर, डिबेंचर जब हमने इश्यू करते हैं उसकी फ्लोटेशन कॉस्ट ज्यादा है एज कंपेयर टू लोन. तो यहाँ पे आपका कंपैरिजन किसके साथ हो रहा है? लोन और आपके इक्विटी शेयर, प्रेफरेंस शेयर, डिबेंचर के साथ. क्योंकि इक्विटी शेयर, प्रेफरेंस शेयर, डिबेंचर जब आपने इश्यू करने हैं तो आपके लिए फ्लोटेशन कॉस्ट, वो प्रोस्पेक्टस का खर्चा तीनों के लिए. लोन में आपके फिजर फाइल चार्जेस है, फाइल मेकिंग चार्जेस है, तो वहां पर फ्लोटेशन कॉस्ट आपकी कम है. अच्छा, सो आई राइट आंसर फ्रॉम अवनीत, अमित पाल, दिया. अच्छा, अगला क्वेश्चन. हाँ जी स्टूडेंट, अब मुझे ये बताओ कि that if your business is of partnership, can you raise funds by issuing equity shares, preference share, debentures? Hanji, if your business is of, Hanji, I got answer from Avneet, Vanshika. Hanji beta, others can also try. Hanji, Rajpreet Kaur, no. That if your company is partnership, you cannot use these sources. Only in joint stock company. Prabjit, answer sahi hai. हमारा तरुण जोत, दीक्षा, राइट, अमित पाल, राइट आंसर. हाँ जी बेटा, सुखम, दिया, इनके सबके सही आंसर है.
ओके स्टूडेंट्स, अच्छा अब मुझे बताओ कि व्हाट इज द रिवॉर्ड गिवन वी आर गिविंग ऑन बोरोड फंड्स, व्हाट रिवॉर्ड वी आर गिविंग ऑन बोरोड फंड्स. हाँ जी, लास्ट क्वेश्चन, व्हाट काइंड ऑफ रिवॉर्ड वी आर गिविंग ऑन बोरोड फंड्स, डिबेंचर्स के लिए, लोन के लिए. यस, आई गॉट आंसर फ्रॉम रिवॉर्ड की बात कर रहे हैं बेटा, टैक्स दैट इज डिफरेंट थिंग. हाँ जी, हम बात कर रहे हैं रिवॉर्ड की, ठीक है. आपका प्रिंसिपल अमाउंट भी लिखते हो, ठीक है, प्रिंसिपल अमाउंट विल बी रिटर्न. रिवॉर्ड का मतलब होता है एक्स्ट्रा, आपको सरप्लस क्या मिलेगा, दैट इज बोरोड फंड के लिए फिक्स रेट ऑफ इंटरेस्ट. राइट आंसर दैट अमित पाल, सुखम, प्रभजीत, वंशिका, दिया, अवनीत. यस, प्रिंसिपल प्लस इंटरेस्ट अमाउंट. एंड व्हाट इज द रिवॉर्ड वी आर गिविंग ऑन इक्विटी शेयर्स एंड प्रेफरेंस शेयर्स. हाँ जी, पिछले आंसर दीक्षा का भी ठीक है, सुखम का भी ठीक है. हाँ जी, दैट वंशिका, वेरी गुड, राइट आंसर दैट वी आर गिविंग डिविडेंड ऑन इक्विटी शेयर्स एंड प्रेफरेंस शेयर्स. तो स्टूडेंट्स, फिक्स्ड रेट ऑफ डिविडेंड वी आर गेटिंग, वी आर गिविंग ऑन फिक्स्ड रेट ऑफ डिविडेंड विल बी गिवन टू प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स एंड fluctuations will be in the dividend, means sometimes more, sometimes less, that is on equity share. Anji beta, thank you very much for your participation. Amit Pal, Diya, Avneet, Vanshika, Diksha, Sukham, Prabjit, Tarunjot, Rajpreet, Mannat, Ramjot, they all have participated and given right answers. So students, thank you very much for your participation. If you want to take screenshot of this, you can take. And aaj hamara ye chapter, sources of business finance, now it is over. We have completed, so that if you have any query, any doubt, you can send me message or you can call me anytime so that I will clear. And if many topics will be there, I will discuss in tomorrow's class. So students, thank you very much for your participation and have a nice day.